नमस्कार दोस्तों, आपके लिए लेके आए नए वीडियो। और इसमें हम बताएंगे कि आपको कॉपीराइट फ्री ऑडियो, फनी ऑडियो आपको कहाँ पे मिलेगा। आपके लिए दो एप्लीकेशन लाए हैं। यहाँ पे दोनों के दोनों एप्लीकेशन पे आपको कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक मिलेगा। ये दोनों एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पे इजीली अवेलेबल हो जाएगा। एक का नाम है कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट और दूसरे का नाम है ऑल निंजा कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स। इस एप्लीकेशन में आपको बहुत सारे फ़नी इफ़ेक्ट्स वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे। जैसे कि ये देखो फ़नी इफ़ेक्ट्स है और रिकॉर्ड स्क्रिच है। शू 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 आपको जो साउंड अच्छा लगता है वो आपको डाउनलोड करके आप अपने वीडियो में इजीली यूज़ कर सकते हो। इसके बाद आपको कुछ भी कॉपीराइट क्लेम वगैरह कुछ भी नहीं आपके चैनल पे आएगा, कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह, क्योंकि ये पूरे के पूरे म्यूज़िक कॉपीराइट फ्री है। और 100% ये गूगल प्ले स्टोर पे ये दोनों के दोनों एप्लीकेशन में अवेलेबल है। ये छोटी मोटी ऐड आते रहेंगे, आपको इसको पूरा का पूरा डाउनलोड करना भी नहीं पड़ेगा। आपको जैसी ज़रूरत होगी वैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको। दोस्तों, ये फ़नी ऑडियो आप डाउनलोड कीजिए और अपने वीडियो में ऐड कीजिए। बेशक आपका चैनल और वो वीडियो अच्छी तरीके से आपका चैनल ग्रोथ भी हो जाएगा और वीडियो भी अच्छा लगेगा, क्योंकि बैकअप साउंड का बहुत इम्पोर्टेंस होता है यूट्यूब वीडियो में। अच्छा, तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।